बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सो आज हम पढ़ेंगे एक्सरे ऑफ द किडनी, अल्ट्रासाउंड, परकशन, पल्पेशन और स्कल्टेशन ऑफ द किडनी। सो इसकी हम ब्रीफ डिस्कशन करेंगे। सो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एक्सरे ऑफ द किडनी। आपकी टाइम कम लेने के लिए मैंने पहले से कुछ डायग्राम्स वगैरह बनाए हैं ताकि आपका टाइम कम वेस्ट हो। तो एक्सरे से स्टार्ट करते हैं। एक्सरे हमें पता है कि ये हाईली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं और ये एक्सरे में हम सिर्फ और सिर्फ बोनी कैल्सिफाइड स्ट्रक्चर की आइडेंटिफिकेशन करते हैं जिसमें से कैल्शियम और फास्फेट की इनरिचमेंट हो। तो वही स्ट्रक्चर जो है हमारे पास एक्सरे में हमें प्रोमिनेंट देखने को मिलेंगे। लेट्स से हमारे पास कोई कहे कि एक्सरे ऑफ द किडनी करो, किडनी स्टोन है हमारे पास है, उसकी एक्सरे करो। जब एक्सरे की रिज़ल्ट आपके पास आएगी तो आपको कैसे पता चलेगा कि स्टोन वगैरह है इसमें या नहीं है। तो स्टोन की जनरली 3 इंफॉर्मेशन है मेन साइड से। आइदर वो स्टोन जो है हमारे पास ये पेल्विस रीजन में फॉर्म होगा, अगर पेल्विस रीजन में नहीं हो तो फिर आप वो पेल्विक ब्रिम में वो देखेंगे। अगर पेल्विक ब्रिम में भी नहीं हो तो फिर आप यूरेटरिक जंक्शन में इसकी लोकेशन फाइंड आउट करेंगे। तो ये हमें कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे स्टोन है या नहीं है। जितने भी विजुअल स्ट्रक्चर है वो एक्सरे में आपको देखने को नहीं मिलेंगे। सिर्फ और सिर्फ जो बोनी सर्फेसेज है, बोनी स्ट्रक्चर्स है जिसमें से कैल्शियम की इन्वेस्टमेंट हो, तो वही स्ट्रक्चर आपको वाइटिश देखने को मिलेंगे। जितने भी एक्सरे हम देखें तो वही ये रिब्स वगैरह ये वो वाइट स्ट्रक्चर हमें सिर्फ देख सकते हैं, बाकी की जितने भी विजुअल ऑर्गन है वो हम नहीं देख सकते। तो ये जगह जो है हमारे पास ये रिब्स यहाँ पे आपके पास क्या होगी, 12 रिब्स, 11 रिब्स और 10 रिब्स इस तरह होगी आपकी फ्लोटिंग रिब्स ये हो गई। तो इस रिब्स से नीचे आपकी एक वाइट स्पॉट्स होगी। तो इससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि यहाँ पे स्टोन है और ये पोजीशन आप इसको क्या नाम देंगे, स्टोन है लेकिन हमारे पास पेल्विस रीजन में है। नेक्स्ट अगर वाइट स्पॉट यही आपको इस यूरेटर की यानी पेल्विस फर्दर डाउन डिसेंड करके यूरेटर में कन्वर्ट होता है, तो यूरेटर की मिड पोजीशन को हम पेल्विक ब्रिम कहते हैं। अगर वही वाइट स्पॉट जो है आपको इस मिड पोजीशन में देखने को मिला तो इस स्टोन की पोजीशन को हम पेल्विस ब्रिम कहेंगे। और नेक्स्ट अगर यही पोजीशन यूरेटर नीचे डिसेंड डाउन करके ये हमारे पास यूरिनरी ब्लैडर में जो है वो एंट्रेंस करती है, तो इस पोर्शन को हम यूरेटरिक जंक्शन कहते हैं। अगर स्टोन आपको यहाँ पे देखने को मिला, वाइट स्पॉट्स वगैरह यहाँ पे हो गई, तो इस पोजीशन को आप नाम देंगे यूरेटरिक जंक्शन, सॉरी। तो फिर इसके बाद हम दो प्रोसीजर जो है वो अप्लाई करते हैं। वो डिपेंड करता है स्टोन की साइज़ पे। एक्स्ट्रा कार्पोरियल शॉकवेव नेफ्रोट्रिप्सी एंड परक्यूटेनियस नेफ्रोट्रिप्सी। तो मेथड अगर स्टोन की साइज़ 0.5 सेंटीमीटर और 1 सेंटीमीटर से हो तो डायरेक्टली वो मतलब बॉडी से एक्सट्रीट कर पाएगा, और अगर नहीं 5 सेंटीमीटर से ज़्यादा हो तो फिर सर्जरी वगैरह ही हो, तो वो प्रोसीजर हो गए। नेक्स्ट हम स्टडी करते हैं अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड ये हमारे पास साउंड वेव्स हैं। इसमें जितने भी हमारे पास विजुअल ऑर्गन हैं जैसे कि हमारी किडनी हो गई, लंग्स हो गई, दूसरे इंटेस्टाइन वगैरह, ब्लैडर वगैरह, जितने भी विजुअल ऑर्गन है इसी के आइडेंटिफिकेशन के लिए और इसकी स्ट्रक्चर को ऑब्जर्व करने के लिए हम अल्ट्रासाउंड इस्तेमाल करते। तो सर अगर पूछे आपसे कि ब्लैडर की अल्ट्रासाउंड तो आप क्या कहेंगे। सबसे पहले पेशेंट को स्पिन पोजीशन पे उल्टाएंगे। इससे पहले आधे घंटे पहले 25 मिनट पहले आपको पेशेंट को मतलब वो पानी वगैरह ज़्यादा पिलाना होगा पेशेंट को, ग्लूकोज लेवल वगैरह, ताकि इसकी स्ट्रक्चर वगैरह जो है वो प्रोमिनेंट देखने को मिले। तो ये सब प्रोसीजर के बाद आपने पेशेंट को स्पिन पोजीशन पे लेटाना है और प्रोब वगैरह स्पेशल टाइप ऑफ जेल वगैरह वो अप्लाई करते हैं और कंप्यूटर के थ्रू उसकी विजुअल ऑर्गन जो है वो स्ट्रक्चर्स हम वहाँ पे देख सकते हैं, उसके डिफरेंट इमेजेस वगैरह काट सकते हैं, जितने भी स्ट्रक्चर है वो हम वहाँ पे देख सकते हैं। तो नेक्स्ट हो गई हमारे पास परकशन। तो परकशन ऑफ द किडनी और हम किस तरह की परकशन जनरली हम बॉर्डर साइज और डननेस एक ऑर्गन्स की हम वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं परकशन की। परकशन के लिए हम पेशेंट को कहेंगे कि आप सिटिंग पोजीशन स्टूल डेस्क कैसा होता है उस पर हम पेशेंट को बैठने को कहेंगे। सीधा नॉर्मल एक्सहेल वो जब स्टार्ट करेगा तो हम उसकी रिब्स की पोस्टीरियर कोस्टल मार्जिन जो है रिब्स की बैक साइड जो 11 और 12 रिब्स जो है 12 रिब्स के बिल्कुल पीछे वहीं पे हमें अपना लेफ़्ट हैंड जो है वो उधर रखना है और अपने राइट हैंड से उसको इस तरह टैप करना है हमें। अगर पेन वगैरह प्रोड्यूस हो गया तो फिर हम उससे ये समझेंगे कि हाँ किडनी में कोई मसला वगैरह है या नहीं है। अगर नहीं हुआ तो मतलब नॉर्मली, अगर हुआ तो मतलब किडनी में प्रॉब्लम है। इसी तरह हम लेफ़्ट किडनी और राइट किडनी दोनों के डिटेक्शन और एग्जामिनेशन वगैरह उसी तरह परकशन के थ्रू हम कर सकते हैं।
पल्पेशन के लिए हम पेशेंट को कहेंगे वो सुपीन पोजीशन पे लेटाएं। सुपीन पोजीशन पे लेटने के बाद पेशेंट की जो लोअर कोस्टल मार्जिन ऑफ द इंटीरियर साइड है उसकी पोस्टीरियर साइड पे हम अपना लेफ्ट हैंड रखेंगे और राइट हैंड से वेव सा पोजीशन में, मैं आपको आगे प्रोसेस भी दिखाऊंगा, उसी वेव से पोजीशन में हमने किडनी को ऊपर से पल्पेट करना है। लेफ्ट हैंड हमारी नीचे कोस्टल मार्जिन से होगी और इसी तरह आपकी एग्जामिनर जो है वो राइट साइड पे होगी, फिजिशियन जो है। इसी तरह राइट किडनी हो गई। लेफ़्ट किडनी के लिए हम पेशेंट को कहेंगे थोड़ा ऊपर हो जाए, तो अपना जो लेफ़्ट हैंड है वो इसके नीचे बिल्कुल बैक वाली साइड पे नीचे ले आके इधर तक हमने ले आना है और वही पोस्टीरियर साइड पे, पोस्टीरियर कोस्टल मार्जिन पे हमने यहाँ पे रखना है और राइट हैंड जो है हमारे वही व्यवस्था पोजीशन में हम इसकी आइडेंटिफिकेशन करते हैं। मैं आपको पिक में भी समझाता हूँ, ये इस तरह होता है कि आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास रिब्स है और ये इंटीरियर कोस्टल मार्जिन है और ये हो गया आपकी पोस्टीरियर कोस्टल मार्जिन। तो अपना लेफ्ट हैंड जो है पोस्टीरियर कोस्टल मार्जिन और राइट हैंड जो है इस तरह व्यवस्था पोजीशन में फुल हैंड वे लाइक इंटीरियर। आपने इससे पहले सुपरफिशियल पल्पेशन करनी है, अगर पेन वगैरह प्रोड्यूस नहीं हुआ तो फिर आप डीप पल्पेशन के थ्रू जाएंगे। कि अगर डायरेक्टली आपने डीप पल्पेशन किया तो अगर किडनी में कोई मसला वगैरह था या है तो फिर मतलब सीवियर पेन हो सकता है पेशेंट को। फिर इसी तरह यही लेफ़्ट हैंड आगे ले जाके आपने अपनी जो है उसकी लेफ़्ट किडनी की तरफ ले जानी है। तो लेफ़्ट किडनी को यही हैंड और यही राइट पोजीशन आपने नहीं, पोजीशन चेंज नहीं करनी और वही आपका जो राइट हैंड है ये ले आके आपने इस तरह पल्पेट करनी है। दोनों के लिए सेम प्रोसेस, पोजीशन आपने बस ध्यान में रखना है कि पोजीशन आपने, और इसी पल्पेशन को बाइमैनुअल पल्पेशन और बाइमैनुअल प्रोसेस भी कह सकते हैं हम। नेक्स्ट है हमारे पास स्कल्टेशन। तो स्कल्टेशन हम किस तरह करते हैं, स्टेथोस्कोप के थ्रू किसी चीज़ की आइडेंटिफिकेशन करना, इसको हम स्कल्टेशन कहते हैं। तो हम कैसे करेंगे किडनी के स्कल्टेशन, पेशेंट को कहेंगे कि वो सुपीन पोजीशन पे लेटाए पेशेंट को और डीप इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन करने को बोले पेशेंट को। इसके बाद आपने क्या करना है, आपने नेवल पोजीशन को आइडेंटिफाई करना है। लेट्स से हमारे पास नेवल पोजीशन हुई है एम्बिलिकस में, इससे 5 सेंटीमीटर आपने अबव आना है। जैसे ही ऊपर आओगे आप 5 सेंटीमीटर, तो लेट्स से ये हमारे पास पोजीशन हो गया 5 सेंटीमीटर में अबव आ गया। लीन या इन बाय लाइन आपने उसको बिल्कुल असेंड अप करना है, इसी के थ्रू आपने ऊपर आना है। फिर आपने अगर किसी पेशेंट में रेक्टस एब्डोमिनस ये जो मसल है ये हमारे पास वेल डेवलप हो तो फिर ठीक है, अगर नहीं हो तो फिर आपने 2 to 3 सेंटीमीटर इसकी लेटरल साइड पे स्ट्रेट रखनी है, या उसकी वेव वगैरह रिकॉर्ड करनी है, ब्लड फ्लो जो है रीनल आर्टरी की स्कल्टेशन जर्नी हम कर रहे हैं यहाँ पे। अब अगर नॉर्मल हो हमारे पास ये रेक्टस एब्डोमिनस मसल किसी पेशेंट में हो तो फिर इसकी लेटरल साइड पे हम स्टेथोस्कोप वगैरह रखेंगे और ये वेव्स रिकॉर्ड करेंगे। ये इस तरह है कि हमारे पास 20% ऑफ द ब्लड फ्लो फ्रॉम ईच ब्यूटम किडनी वो रिसीव करता है। तो ये किस तरह होता है, नॉर्मल फ्लो अगर उसकी हो तो कोई एक्स्ट्रा नाइसिस वगैरह साउंड वगैरह प्रोड्यूस नहीं करेगा। अगर इसमें रीनल आर्टरी में कोई बल्जिंग वगैरह हुई हो तो फिर क्या होगा, ये साउंड क्रैक्स वगैरह और वीजलिंग और वेस्टलिंग से साउंड प्रोड्यूस हो गया, एकदम से ब्लड रश कर गई, फिर थोड़ा स्लो हो गया फिर से। तो फ्लो जो है उसकी अरेंजमेंट और फ्लो की जो रफ्तार है वो रेगुलर ऑर्डर पे नहीं होगी, रेगुलर पैटर्न पे, उसमें कोई डिस्टर्बेंस वगैरह होगी तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पे रीनल आर्टरी की बल्जिंग हुई है। तो ये लाइन आपने लीना एल्बा और ये मसल जो है इसको रेक्टस एब्डोमिनस यहाँ पे मैंने लिखा भी है और इसे 5 सेंटीमीटर अबव द नेवल पोजीशन लेटरल साइड पे आपने वो रखनी है। दैट्स ऑल, थैंक यू।